Welcome back, children. As you know, we are studying the chapter 8 from class 11, that is Cell, the Unit of Life. This is our second lecture on this chapter. हमारे पहले लेक्चर में हमने what is cell, cell theory, you know, the shape of the cell, the size of the cell, types of cell, prokaryotic and eukaryotic and detailed structure prokaryotic cell का हमने कर लिया है. In today's lecture, we will start the eukaryotic cell, and in eukaryotic cell, we are going to study in detail two organelles. One is the cell membrane and the other is cell wall, and little bit about the cytoplasm as well. So just let us move into the topic. We know that a eukaryotic cell includes what? It includes the cell of all the eukaryotes. Now, who are those eukaryotes? You know that five kingdom classification name Monera is the only representative of prokaryotic cells. इसके बाद आता है protista, right? Protista से आएगा आपका ऊपर में, this is your fungi, this is your plants, and this is your animals. All, you know, kingdom, other than kingdom Monera, इसको छोड़कर जितने भी kingdom हैं, all of them becoming eukaryotes. But the two major eukaryotes are the plants and the animals. So, यहाँ पर मैंने दो typical prokaryote या eukaryotic cell, that is an animal cell and plant cell का यहाँ पर diagram डाला है. Now let us see one by one each one of them. So this is a plant cell, that is an animal cell. If you look closely to a plant cell, you'll observe that the outermost layer of the plant cell is called as the cell wall. This cell wall is basically followed by the plasma membrane. So here the cell wall is. This is the plasma membrane. Besides, it has a lot of organelles like the vacuole, mitochondria, ribosomes. These are the Golgi body. This is the nucleus. Within the nucleus is the nucleolus. Then this is the endoplasmic reticulum, which can be either smooth or it can be rough. This is the nuclear envelope. Besides, they have lysosome. They have plasmodesmata and chloroplast. So this is a diagram of a typical plant cell. Looking at the animal cell, you must observe here that the outermost layer here is the plasma membrane. That means the cell wall is absent in case of animals. Besides that, it has a lot of organelles. Golgi body, आपने यहाँ भी पढ़ा था. You study Golgi body here as well, right? Smooth endoplasmic reticulum and rough endoplasmic reticulum we had studied in plant cell as well. Then the nuclear envelope, this was found in plant cell as well. Nucleolus was found in plant cell as well. Nucleus was also found in plant cell. Then ribosome, mitochondria, lysosome, these all structures we studied in plant cell as well. Except, look here, there is a structure called a centriole. There was no centriole in plant cell and there was no vacuole in animal cell. So though, you know, a typical eukaryotic cell has a lot of things in common, all of them, they have a plasma membrane and some common organelles like Golgi body, endoplasmic reticulum, then, you know, ribosomes, mitochondria, but some organelles are, you know, specific to certain organisms. Jaise, vacuole is characteristics of plant cell only. Cell wall, अगर आप एनिमल एंड प्लांट को कंपेयर करें, सो इट्स फाउंड इन प्लांट सेल, इट इज एब्सेंट इन एनिमल सेल, बट एनिमल सेल में देयर इज अ सेंट्रियोल, देयर इज एन ऑर्गेनेल कॉल्ड अ सेंट्रियोल व्हिच इज एसेंशियली एब्सेंट इन प्लांट सेल. तो जस्ट वी जस्ट हैड अ दो यू नो यूकैरियोटिक सेल इंक्लूड्स नॉट ओनली प्लांट्स एंड एनिमल्स बट ऑल्सो प्रोटिस्टा एंड फंजाई. बट टिपिकली हम जो यूकैरियोटिक सेल पढ़ाते हैं वो पढ़ाते हैं अ प्लांट सेल एज एन एनिमल सेल. So let us look at some differences between the plant cell and the animal cell. We have already discussed it. Plant cell mein, the cell is covered by cell wall, which is absent in animal cell. The centriole is absent in plant cell, but this is present in animal cell near the nucleus. Only in very few lower plants, centriole may be present. Centriole ek pair mein paya jata hai. मैं आपको डिटेल में पढ़ाऊंगी. दीज आर पेयर्ड ऑर्गेनिल्स एंड अ पेयर ऑफ सेंट्रियोल इज कॉल्ड एज सेंट्रोसोम. तो वही कह रहा है सेंट्रियोल विद सेंट्रोसोम इज एब्सेंट, इट इज प्रेजेंट हियर. यहां पर प्लास्टिड्स दैट इंक्लूड्स द क्लोरोप्लास्ट. अच्छा हाँ, उस डायग्राम में एक चीज तो मैंने दिखाना भूल गई मैं, दैट वॉज योर क्लोरोप्लास्ट. द क्लोरोप्लास्ट इज एब्सेंट, अब मैंने कहा था, इज फाउंड ओनली इन प्लांट सेल एंड इज एब्सेंट इन एनिमल सेल. उस डायग्राम में छूट गया. दे आर एब्सेंट इन एनिमल्स. गॉल्जी बॉडी, नाउ दिस इज समथिंग इंटरेस्टिंग, मैं यहां पर बता रही हूं, मैं बाद में बता दू. गॉल्जी बॉडी छोटी क्लास में आपने पढ़ा था, इज फाउंड इन बोथ प्लांट एंड एनिमल सेल. में बता दू, यस यस, इट इज प्रेजेंट इन बोथ प्लांट एंड एनिमल सेल, बट देयर इज अ डिफरेंस.
एनिमल सेल में जो गॉल्जी बॉडी होता है, से दिस इज माय न्यूक्लियस, एनिमल सेल में जो गॉल्जी बॉडी होता है, दे आर ऑल क्लोज टू ईच अदर एंड दे फॉर्म यू नो ये ऐसा एक स्टैक्ड स्ट्रक्चर है. इन कॉन्ट्रास्ट इन केस ऑफ प्लांट सेल, सो इफ आई मेक दिस एज अ प्लांट सेल, प्लांट सेल में जो गॉल्जी बॉडी है, दीज गॉल्जी बॉडीज आर नॉट स्टैक्ड, दे आर डिस्ट्रीब्यूटेड. ठीक है, सच डिस्ट्रीब्यूटेड अनकनेक्टेड यूनिट्स इज कॉल्ड एज डिक्टियोसोम. दैट मींस प्लांट्स में वी हैव डिक्टियोसोम, एनिमल्स में दे आर ऑल इंटरकनेक्टेड कॉम्प्लेक्सेस, सो एनिमल में वी कॉल इट एज गॉल्जी बॉडी, ठीक, जबकि प्लांट में वी कॉल इट एज डिक्टियोसोम, राइट. सो दिस इज अनदर डिफरेंस, बड़े क्लास में आकर ये पढ़ोगे. अच्छा, वैक्यूल इज प्रेजेंट इन प्लांट्स. नॉर्मली प्लांट में वैक्यूल इज वेरी लार्ज. अगर मैं ऐसा बनाऊं, लेट मी रिमूव दिस डिक्टियोसोम, दिस इज नॉर्मली प्लांट सेल में इट इज लार्ज एंड सेंट्रल. एनिमल सेल में आइदर इट इज एब्सेंट और अगर प्रेजेंट होगा तो इट विल बी वेरी स्मॉल एंड स्कैटर. वैक्यूल इज लार्ज इन साइज एंड मोर इन नंबर. द मेजोरिटी इनफैक्ट प्लांट सेल में तो वैक्यूल इतना बड़ा होता है कि द न्यूक्लियस इज पुश टुवर्ड द पेरिफेरी. This is nucleus and this is vacuole. The vacuole is so big that it pushes the nucleus to the periphery. Animal cell mein either the nucleus is central, the vacuole is either absent or very small and few in number. So these are the basic differences between a plant cell and an animal cell. अब जब हमें एक यूकैरियोटिक सेल में टिपिकल प्लांट सेल एंड एनिमल सेल का ब्रॉड स्ट्रक्चर पता लग गया, उनके डिफरेंसेस पता लग गए, सो नाउ लेट अस स्टडी ऑल दीज स्ट्रक्चर्स वन बाय वन इन डिटेल. तो यहाँ पर एक देखिए द कंपोनेंट ऑफ द सेल. सो व्हाट इज एक्चुअली अ टिपिकल यूकैरियोटिक सेल मेड अप ऑफ. एक टिपिकल यूकैरियोटिक सेल, बी इट अ प्लांट सेल, एनिमल सेल, फंजाई का सेल, प्रोटिस्टा का सेल, इट विल ऑलवेज हैव अ सेल मेम्ब्रेन. बाहर में द आउटर कवरिंग विल बी अ सेल मेम्ब्रेन. Within the cell membrane, there will be a liquid part. This will be called as the cytoplasm. And all of them, they will have invariably a nucleus. Right? They will have a nucleus. Now, the cell membrane, the cytoplasm, is a cytoplasmic area. It contains many cell organelles. It has many cell organelles. Many of them are membrane bound. Jaise endoplasmic reticulum, Golgi body, mitochondria. Now, plastid is found only in plants, right? And lysosome, ठीक है? So, यहाँ पे लिखा हुआ है कि normally, you know, plastid is found only in plant cell and lysosome is found mostly in animal cells. तो ये आपके कुछ structures हैं, कुछ non-membrane bound structure है जो मैंने आपको starting में पढ़ाया था, जैसे ribosome, centriole and cytoskeleton. Cytoskeleton क्या है? मैं आपको इस chapter में पढ़ाऊंगी. Besides cell organelles, this cell organelles, like you know, this is the endoplasmic reticulum, this is the Golgi body, say this is the mitochondria, say this is the chloroplast, and you know, so on, plastid, lysosome, etc. It also contains cell inclusions. मैंने आपको prokaryotic cell में बताया था. Cell inclusions are basically some storage molecules. So these are storage. They store like starch, protein, fats. Or they have enzyme, hormone, pigment, alkaloids, or they may have some excretory product like inorganic salt, latex, tannins. These, you know, excretory product or storage product which are found distributed within the cytoplasm, that's called as cell inclusion. That means any typical eukaryotic cell will have basically three component: a plasma membrane, sab mein hoga hi, nucleus sab mein hoga hi. Then cytoplasm सब में होगा ही, और इस cytoplasm में there will be cell organelles and cell inclusions, right? Some cell organelles may be present in plants, some may be present only in animals, and some may be present in both of them. तो चलिए अब एक-एक करके इन सारे cell organelles को हम लोग पढ़ते हैं. So we'll start with the first one, that is your cell wall. As you know, cell wall is not present in animals. मैंने आपको starting में जब classification पढ़ाया था तो मैंने बताया था फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन में. आई टॉट यू दिस, दिस इज योर किंगडम मोनेरा, आई एम जस्ट राइटिंग विद एम. दिस इज योर किंगडम प्रोटिस्टा, आई एम जस्ट राइटिंग विद पी. ये है आपका फंजाई, ये है आपका प्लांट्स, और ये है आपका एनिमल्स. इनमें से फाइव किंगडम में सबके पास सेल वॉल है. बैक्टीरिया दे हैव सेल वॉल बट डिफरेंट, सबका सेल वॉल का कॉम्पोजिशन अलग है. दे हैव सेल वॉल ऑफ पेप्टिडोग्लाइकन, हम लोग पहले पढ़ चुके हैं क्लासिफिकेशन में. द प्रोटिस्टा हैव सेल वॉल.
प्रोटिस्टा में तो किसी किसी में सेल वॉल सिलिका का है अगर आपको याद होगा तो, किसी किसी में सेल वॉल सेलुलोज का बना हुआ है अगर आपको याद होगा तो, किसी किसी में प्रोटीन का बना हुआ है जिसको हम लोग पेलिकल कहते हैं अगर आपको याद होगा, बट दे हैव सेल वॉल. किंगडम फंजाई हैज सेल वॉल बट दैट इज मेड अप ऑफ काइटिन. किंगडम प्लांट्स हैव सेल वॉल बट दे आर मेड अप ऑफ सेलुलोज. दैट मींस ऑल यूकैरियोटिक सेल्स और प्रोकैरियोटिक सेल, अभी तो हम यूकैरियोटिक सेल पढ़ रहे हैं, सो लेट अस फॉर द टाइम बीइंग फॉरगेट मोनेरा. मोनेरा को भूल जाइए क्योंकि ये प्रोकैरियोट है. वी आर टॉकिंग ओनली अबाउट यूकैरियोट्स. ऑल ऑफ देम दे पोजेस सेल वॉल एक्सेप्ट एनिमल्स. एनिमल इज द ओनली ग्रुप जिसमें सेल वॉल एब्सेंट होता है. तो मैंने आपको जस्ट एक बार याद दिला दिया दैट द आउटर मोस्ट कवरिंग ऑफ मेनी यूकैरियोट्स एंड ऑल्सो द प्रोकैरियोट्स इज सेल वॉल एंड नॉट द प्लाज्मा मेम्ब्रेन. Right, plasma membrane is the common structure which is found in all the five kingdom, and the structure is also same in all the five kingdom. So first that we are studying, है ना? तो cell wall पढ़ रहे हैं. तो let us हम detail में तो पढ़ेंगे plant cell wall ही, पर थोड़ा जान जाए. The cell wall is non-living. ये चीज याद रखना. This is very important. किसी भी cell में outermost covering is अगर if it is cell wall, ठीक है? Then, इसके अंदर वाला जो कवरिंग है इसको हम कहते हैं प्लाज्मा मेम्ब्रेन. ठीक, इसमें से याद रखना बेटा, सेल वॉल इज डेड, दिस इज नॉन लिविंग. ठीक है, इट इज डेड और नॉन लिविंग. प्लाज्मा मेम्ब्रेन इज द लिविंग, इज अ लिविंग मेम्ब्रेन. सो सेल वॉल इज अ नॉन लिविंग. इट इज रिजिड. यस, सेल वॉल रिजिड होता है. इसका काम होता है शेप एंड प्रोटेक्शन देना. ठीक है, इट इज रिजिड यानी कि स्टिफ. आपको पता है प्लाज्मा मेम्ब्रेन फ्लेक्सिबल होता है. ठीक है, इट इज फ्लेक्सिबल. ठीक, सो इट इज अ रिजिड स्ट्रक्चर. इट फॉर्म्स द आउटर कवरिंग फॉर द प्लाज्मा मेम्ब्रेन. ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन के बाहर पाया जाता है इन फंजाई प्लांट्स और यहां छूटा हुआ है ऑल्सो इन इन सम प्रोटिस्टा. नॉट ऑल, इट इज प्रेजेंट इन सम प्रोटिस्टा. सो यू कैन सी दिस, यहां बैक्टीरिया का सेल वॉल है. The bacteria का cell wall, I told you it is made up of peptidoglycan. You can see here fungi में cell wall है. I told you it is made up of chitin. यहाँ देखो plant में cell wall है. It is made up of cellulose. Even protista में भी cell wall होता है. The only kingdom जिसमें cell wall नहीं होता, that is your kingdom Animalia. So सबसे पहले हमने पढ़ा cell wall is the outermost, you know, non-living, rigid covering outside the plasma membrane found in four kingdoms, right? इसका काम है क्या है? इसका देखो मैंने यहाँ पे डिस्क्रिप्शन लिखा है. बैक्टीरिया में इट इज मेड अप ऑफ म्यूकोपॉलीसैकेराइड्स जिसको हम लोग पेप्टिडोग्लाइकन भी कहते हैं. राइट, वी आल्सो कॉल इट एज पेप्टिडोग्लाइकन. पेप्टिडोग्लाइकन इसको हम पेप्टिडोग्लाइकन भी कहते हैं. सो बैक्टीरिया में इट इज मेड अप ऑफ पेप्टिडोग्लाइकन. फंजाई में इट इज मेड अप ऑफ काइटिन. प्लांट्स में नाउ सी दिस वेरी केयरफुली, थोड़ा डिफरेंट है नॉर्मल जो आप जानते हैं उससे, और ये मेडिकल में आता है. पास क्वेश्चन पेपर कराएंगे तो आप देख लेंगे. प्लांट्स में एल्गी में द सेल वॉल इज मेड अप ऑफ सेलुलोज. बिसाइड सेलुलोज आई वांटेड टू सी दिस, हम किसकी बात कर रहे हैं? एल्गी में. एल्गी में सेलुलोज किसी भी प्लांट जैसा पाया जाता है, बट बिसाइड दैट द सेल वॉल हैज गैलेक्टन्स एंड मैनल्स एंड मिनरल्स लाइक कैल्शियम कार्बोनेट एंड मिनरल्स लाइक कैल्शियम कार्बोनेट. याद रखना. अदर प्लांट्स में इट इज मेड अप ऑफ अदर देन एल्गी. दैट मीन्स ये तो मैं एल्गी का बता रहे. अदर प्लांट्स लाइक ब्रायोफाइट, टेरिडोफाइट, जिम्नोस्पर्म एंड एंजियोस्पर्म में इट इज मेड अप ऑफ सेलुलोज, हेमी सेलुलोज, पेक्टीन एंड यू नो लिग्नीन. प्रोटीन यहाँ लिखा है आपके एनसीईआरटी में, मैंने भी लिख दिया है, बट यहाँ पे लिग्नीन भी आप लिख सकते थे. इज दैट क्लियर? तो अभी हम सेल वॉल का कॉम्पोजिशन पढ़ रहे हैं. बैक्टीरिया में किसका है? इट इज म्यूकोपॉलीसैकेराइड, ऑल्सो कॉल्ड एज पेप्टिडोग्लाइकन. फंजाई में क्या चीज का है? इट इज मेड अप ऑफ काइटिन. प्लांट्स में एल्गी में क्या चीज का है? सेलुलोज, गैलेक्टिन, मैनन एंड मिनरल्स लाइक कैल्शियम कार्बोनेट. अदर प्लांट्स लाइक ब्रायोफाइट, टेरिडोफाइट, जिम्नोस्पर्म, एंजियोस्पर्म में सेलुलोज, हेमीसेलुलोज, पेक्टीन्स एंड प्रोटीन्स का सेल वॉल बना हुआ है. ठीक, सो दिस वॉज अबाउट द केमिकल कॉम्पोजिशन ऑफ सेल वॉल ऑफ बैक्टीरिया, फंजाई एंड प्लांट्स. अब हम डिटेल में पढ़ेंगे द स्ट्रक्चर ऑफ अ प्लांट का सेल वॉल. प्लांट का जो सेल वॉल होता है उसको हम डिटेल में पढ़ेंगे. नाउ लुक एट दिस, दिस इज रियली इंटरेस्टिंग. ऑल डायग्राम्स आर वेरी गुड. द सेल वॉल इन प्लांट इज मेड अप ऑफ थ्री लेयर्स. फर्स्ट इज कॉल्ड मिडिल लैमेला, द सेकेंड इज कॉल्ड प्राइमरी सेल वॉल, द सेकेंड इज कॉल्ड यू नो सॉरी द थर्ड इज कॉल्ड सेकेंडरी सेल वॉल, एंड इन सम देयर मे बी एन एडिशनल लेयर दैट इज कॉल्ड एज
tertiary cell wall, that is called as tertiary cell wall. ठीक है, तो ये आपका तीन नहीं, एक्चुअली कुछ सब में तीन होता है, कुछ एक्सेप्शन में इट मे हैव फोर्थ लेयर कॉल्ड एज टर्शियरी सेल वॉल. सो फर्स्ट वी विल कम टू द फर्स्ट वन, दैट इज द मिडिल लैमेला. मैं अक्सर बच्चों को पूछती हूँ कि से अ प्लांट हैज टिपिकली टू लेयर्स, दैट इज द प्राइमरी सेल वॉल एंड द सेकेंडरी सेल वॉल. ठीक है, यहाँ पर यहाँ एक वर्ड छूट गया है, मिडिल लैमेला. There should have been a word has been missed out, middle. ठीक है, now listen, मैं अक्सर स्टूडेंट से पूछती हूँ, ये मेरा प्लांट का सेल वॉल है, से दिस इज माय प्राइमरी सेल वॉल. ठीक है, दिस इज द प्राइमरी वॉल एंड से दिस इज द सेकेंडरी वॉल. मैं अक्सर बच्चों से पूछती हूँ, से दिस इज द सेकेंडरी सेल वॉल, और मैं उनसे पूछती हूँ बताओ मिडिल लैमेला कहाँ होगा. आई टोल्ड यू इट्स मेड अप ऑफ थ्री लेयर्स, द प्राइमरी सेल वॉल, द सेकेंडरी सेल वॉल एंड द मिडिल लैमेला. अक्सर बच्चे बोलते हैं मैम इट मस्ट बी प्रेजेंट इन बिटवीन द टू, तभी ना नाम मिडिल लैमेला होगा, इट मस्ट बी प्रेजेंट हियर. दे थिंक दैट मिडिल लैमेला इज हियर, बट लेट मी टेल यू दे आर रॉन्ग. हियर मिडिल ऑफ कोर्स मींस मिडिल, बट नॉट इन बिटवीन द प्राइमरी सेल वॉल एंड द सेकेंडरी सेल वॉल. तो आप पूछे कि फिर कहां पर मैम? यस, इट इज फाउंड इन द मिडिल लेयर, बट वेयर? लुक एट दिस, आई विल जस्ट शो यू दैट. देयर जस्ट आई एम ड्रॉइंग इट हियर. This is my one cell, ये एक plant cell है, और आपको पता है एक cell तो exist करता नहीं है. Cells are found in clusters forming tissue. ठीक, so this is one plant cell, now this is another plant cell, and you know that this is the primary wall दोनों का, this red वाला. Now मैंने बनाया secondary wall green से. Now this is the secondary wall here, इसका, and ये इसका secondary wall है. These are two plant cell. Now where will the middle lamella be found? Here? No. It will be found in the middle of two plant cells. Middle lamella is found between two. और एक चीज याद रखना, middle lamella is found only on that surface where two cells touch each other. केवल उसी surface से पाया जाएगा जहां दोनों cell touch करते हैं. There will be no middle lamella here. यहां नहीं होगा middle lamella. यहां नहीं होगा. कब होगा यहां पर? I'm telling you. यहां भी नहीं है middle lamella. यहां भी नहीं, यहां भी नहीं, यहां भी नहीं. It is just found जहां दो cell आपस में touch करते हैं, between two cells. Now, अगर मेरे पास यहां पर एक और सेल है, ठीक है, सो दिस इज द प्राइमरी सेल वॉल, देन उसके बाद है दिस वन इज द सेकेंडरी सेल वॉल. अब यहां पर फिर दो सेल के बीच में यू विल फाइंड मिडिल लैमेला. सो इधर मिडिल लैमेला यहां भी पाया जाएगा. दैट मींस मिडिल लैमेला इज जस्ट फाउंड बिटवीन टू सेल्स. इफ देयर इज नो सेल हियर, देयर विल बी नो मिडिल लैमेला हियर. ठीक, सो दिस यू नो लेयर, द सेल वॉल का दैट लेयर दैट इज फाउंड बिटवीन टू प्लांट सेल्स, दैट इज कॉल्ड एज मिडिल लैमेला. आप देखो आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया. लुक इट हियर in this diagram, if you see this, they are showing as the primary cell wall. This, if you see, they are showing as secondary cell wall. So this is my secondary cell wall, this is my primary cell wall, and the cell wall which is found between the two, in dono ke beech mein jo hai, ye cell aur ye cell ke beech mein, theek, this is called middle lamella. Yahan par bhi this is the middle lamella. See, yahan yellow color ka ye dikhaya hai middle lamella. It is just found. You see, yahan par maine middle lamella nahi banaya. ठीक, सेम यू कैन सी इट ओवर हियर. तो मिडिल लैमेला इज एक्चुअली थिन एंड इट इज प्रेजेंट इन बिटवीन एडजेसेंट सेल्स. इट इज मेड अप ऑफ पेप्टाइड्स ऑफ कैल्शियम. ठीक है, ये आपका कैल्शियम के पेप्टाइड्स का बना हुआ है. राइट, व्हाट डू आई मीन बाय दैट? इट इज मेड अप ऑफ, मिडिल लैमेला इज मेड अप ऑफ कैल्शियम पेप्टाइड. ठीक, ये पेक्टीन प्लस कैल्शियम का बना होता है. पेक्टीन इज अ, ठीक, एंड कैल्शियम, सो वी कॉल इट एज पेक्टेट्स ऑफ कैल्शियम. यहां पर मैंने लिखा है. ठीक, यहां पर थोड़ा सा आपका नीचे चला गया, दब गया है, यू कैन नॉट सी इट, बट आई एम टेलिंग यू इट्स राइटिंग. इट इज मेड अप ऑफ पेक्टेट्स ऑफ कैल्शियम. राइट, अब एक मेरी बात सुनो, मिडिल लैमेला एक्चुअली पेक्टीन एंड कैल्शियम का बना हुआ होता है. मैं आपको एक बात बताती हूँ मिडिल लैमेला के बारे में, और मैंने बताया है दो सेल के बीच में पाया जाता है. आपने कभी कभी नोटिस किया होगा, लेट मी, यू नो आई नीड सम मोर स्पेस, सो लेट मी पुट इट हियर. और ये बना हुआ है कैल्शियम प्लस पेक्टीट, पेक्टीन्स. ठीक है, इसको कैल्शियम पेक्टीट बोलते हैं. अब सुनो, आप रॉ मैंगो लाए, यू ब्रॉट अ रॉ मैंगो, कच्चा आम लेकर आए, इट्स वेरी टाइट. आप पका हुआ आम लाए, इनिशियली इट इज टाइट, बट अगर दो चार दिन आपने ऐसे ही रख दिया, खाया नहीं,
सो यू नो इट सॉफन्स, ऐसे गिलपिला सा हो जाता है, सॉफन हो जाता है. यू नो व्हाई? बिकॉज दिस कैल्शियम पिक्टेट ऑफ द मिडल एमिलाइड ब्रेक्स. ठीक. तो अगर आपके दो सेल है, आप सोचो, और उसके बीच का कैल्शियम पिक्टेट डिसइंटीग्रेट कर गया, तो ऑब्वियसली सेल्स आपस में फॉल कर जाएंगे, एंड द फ्रूट, सेम फ्रूट, बिकॉज ऑफ डिसइंटीग्रेशन ऑफ कैल्शियम पिक्टेट, इट बिकम्स वेरी सॉफ्ट एंड पल्पी. एकदम ये एकदम सॉफ्ट और पल्पी जैसा हो जाता है. गॉट माय पॉइंट? ठीक. सो दिस इज, आई एम जस्ट सो दैट यू रिमेंबर. सो दिस पार्ट, दिस इज कॉल्ड एज द मिडल लैमेला. सो आई टोल्ड यू अबाउट द फर्स्ट लेयर ऑफ द सेल वॉल. The first layer of the cell wall is called as middle lamella. It is found between two adjacent cells. It is made up of calcium pictate, okay? And it gives just, you know, it joins the two adjacent cells together. It acts as a binding layer between two adjacent cells. उसके बाद middle lamella के ठीक अंदर some parts हमारे यहाँ पर गड़बड़ हो गए. Like you know, just below the middle lamella, यहाँ होना चाहिए था below. There is a primary cell wall. So below it is found, below middle lamella, ये word below फिर यहां से गायब हो गया. के बाद जो अगला layer है बेटा, अगर ये आपका middle lamella है, तो middle lamella के अंदर में जो layer है, जिसको I am showing with green color here, this is your primary wall, जो इस diagram में इस orange color से बना हुआ है. ठीक है, that is your primary cell wall. See this, this one. This is your primary cell wall, if you can see this. So this was your middle lamella, right? And this one, जो orange color से है, this is your primary cell wall. So just below the middle lamella is found the primary cell wall. अभी primary cell wall क्या-क्या चीज़ का बना है? You learn it. It is made up of a loose network of cellulose microfibril. अब यहाँ देख सकते हैं, ये जो blue color से यहाँ पर बना हुआ है, this blue color one, ये सारे cellulose के microfibril है. और देखिए network बना रहे हैं, they are loose, they are not packed. ऐसा नहीं कि एक के ऊपर एक ही packed है. You can see they are apart, they are loose network. And ये क्या है? These are called as cellulose. They are made up of cellulose. Cellulose इस तरह के microfibrils बनाता है, ठीक. And this cellulose is embedded in a gel-like matrix. ठीक, ये सेलुलोज एक जेल लाइक मैट्रिक्स में पाया जाता है. द जेल लाइक मैट्रिक्स इज कॉल्ड एज हेमी सेलुलोज. सो देयर इज अ जेल लाइक मैट्रिक्स ओवर हियर दैट इज कॉल्ड एज हेमी सेलुलोज. सो बेसिकली द प्राइमरी वॉल इज मेड अप ऑफ सेलुलोज, हेमी सेलुलोज, एंड थर्ड इट इज मेड अप ऑफ पेक्टीन. इसके बीच में यहां पर पेक्टीन भी पाया जाता है. सी दिस इज पेक्टीन, पेक्टीन सी हियर, यहां जो पर्पल कलर से दिख रहा है आपको, दिस इज योर पेक्टीन. ठीक, तो प्राइमरी वॉल, मिडिल लैमेला पढ़ लिया, क्या चीज का बना है? कैल्शियम पेक्टेट. प्राइमरी वॉल क्या चीज का बना है? इट इज मेड अप ऑफ सेलुलोज, इट इज मेड अप ऑफ हेमी सेलुलोज, एंड इट इज मेड अप ऑफ पेक्टीन. ठीक, एक यंग, जब एक सेल यंग होता है, तो उसमें जो पहला वॉल आता है, दैट इज योर, सपोज दिस आर टू सेल्स. ठीक, इन दोनों सेल के बीच में दिस इज योर मिडिल लैमेला. द फर्स्ट वॉल दैट कम्स व्हेन द सेल इज यंग, दैट इज योर प्राइमरी सेल वॉल. बट एज द सेल ग्रोज, द प्राइमरी सेल वॉल, it gets thin, ये thin हो जाता है, and another wall comes later, and this wall is called as your secondary cell wall. तो वही लिखा है, the primary wall is the wall of young plant, it is capable of growth, and ये primary wall धीरे-धीरे छोटा हो जाता है, जैसे इसे plant mature करता है, and secondary wall उसको replace करता है. Later the wall, primary means first. आप जो पहले स्कूल में गए थे, that school was your primary school, then was the secondary school. Then was the senior secondary school. So similarly, the पहला wall आया primary, gradually वो thin out हो जाता है, and it is replaced by another cell, a wall called as the secondary cell wall. तो आपने पढ़ लिया, plant का cell wall is made up of three layers, बाहर का middle lamella था, then there was the primary cell wall, उसका हमने structure पढ़ लिया, ठीक, cellulose, hemicellulose and pectin का बना है. Now below this is called the secondary cell wall. Now what is the secondary cell wall? The secondary cell wall lies on the inner side of the primary cell wall. Now look at this. ये जो red वाला बना हुआ है, this is your middle lamina. ये orange वाला है primary cell wall, right? And जो ये yellow part है उसके अंदर, this is your secondary cell wall. It is found in matured cell. मैंने कहा था जैसे cell बूढ़ा हो जाता है, so देखो primary कितना thin हो गया, and उसकी comparison look at secondary, it is so thickened. ठीक, ये क्या चीज का बना है? Now look it here. It is also made up of cellulose microfibrils. So this is yellow part is the cellulose microfibrils. They are found in parallel rows. देखिए, ये parallelly arranged है. Look at this orange वाला. They are all parallelly arranged.
ठीक, इन सम केसेस इट मे कंटेन लिग्निन, हेमिसेलुलोज एंड पेक्टिन. सम केसेस में बिसाइड सेल्यूलोज इट मे हैव हेमिसेलुलोज. दिस येलो, दिस ब्लूइश पार्ट इज द हेमिसेलुलोज, प्लस इट मे हैव पेक्टिन. सो दिस पिंक पार्ट इज द पेक्टिन एंड बिसाइड्स दैट इट मे हैव लिग्निन. लिग्निन इज नॉट शोन हियर, मैं बना देती हूँ. इट मे ऑल्सो कंटेन लिग्निन, राइट. सो दिस इज द स्ट्रक्चर ऑफ योर, दीज आर द थ्री मेन लेयर्स. अब एक बात समझो, हो क्या गया है? अच्छा, मैं अगला फोटो दिखा देती हूँ, आपको समझ में आ जाएगा. अब सेकेंडरी सेल वॉल इतना थिकंड होता है, इट इज सो थिकंड. जस्ट लुक एट दिस. If I just draw a, you know, typical cell wall, so say this is my primary cell wall, ठीक, and this is also the primary cell wall. दो plant का बना दिया है. Now this is the middle lamella, this is just the middle lamella, and this is my secondary cell wall. Now look at this, मेरा secondary cell wall कितना thickened है. It is so thick, right? Similarly, this is the secondary cell wall इसका. Look, it's so thick. तो अगर सेकेंडरी वॉल इतना थिक होगा, सो हाउ विल एनी एक्सचेंज टेक प्लेस बिटवीन दीज टू सेल्स? सेल टू सेल आपको पता है बहुत सारे मॉलिक्यूल्स का एक्सचेंज होता है. दे कीप ऑन एक्सचेंजिंग मॉलिक्यूल्स बिटवीन ईच अदर. हाउ विल दे डू दैट इफ द वॉल इज सो थिक? अगर मेरे दो रूम के बीच का दीवार इतना मोटा हो जाएगा तो यहाँ की आवाज भी वहां नहीं जाएगी. सो हाउ विल एक्सचेंज ऑफ मटीरियल टेक प्लेस हियर? सो व्हाट हैपेंस इज इन दिस सेकेंडरी सेल वॉल देयर आर एरियाज ऑफ अनथिकंड एरियाज. अनथिकंड एरियाज का मतलब क्या है? सी आई नीड टू एक्चुअली रब आउट लिटिल बिट ओवर हियर. लेट मी सी, अगर एक छोटा सा वो आ जाए. नहीं, ये तो बहुत बड़ा आ गया. जस्ट आई हैव टू ड्रॉ इट लाइक दैट इज. चलो बनाते हैं फटाफट. सो देयर आर सम अनथिकंड एरियाज. दिस इज एन अनथिकंड एरिया. ऐसे तो ये बहुत थिक है, ठीक है, बट देयर आर सम अनथिकंड एरियाज जहां पर देखो थिकनिंग कम हो गई है. These unthickened areas, अब यहाँ पर क्योंकि thickening कम है, now it is only this much thick here, this much thick here. These unthickened areas are called as pits, right? And pits are always found in pairs. See that this is a secondary cell wall. यहाँ unthickened है, ये मोटा है लेकिन यहाँ unthickened है, मोटा है यहाँ unthickened है. Here also it is unthickened. Now unthickened होने की वजह से यहाँ पर pits, these unthickened areas called pits, and they are always found in pairs. So these pit pairs, they help in exchange of material between two adjacent cells. Right? So, वही लिखा है, the secondary wall bears unthickened areas called as pits. They occur in pairs on the walls of two adjacent cells. Therefore, they are called as pit pairs. They establish continuity of protoplasm between, यहाँ छूट गया है, two adjacent cells. दो adjacent cell के बीच में वो continuity maintain करता है. You can see here also, I don't know whether you are able to see here or not in this diagram. Let me try to show you this. Let me bring it here. ठीक है, इफ आई शो यू दिस, यू कैन सी हियर देयर आर दीज अनथिकंड एरियाज. दिस इज माय सेल वॉल, दिस इज द सेल वॉल, सेकेंडरी सेल वॉल, एंड दीज आर द अनथिकंड एरियाज. दीज अनथिकंड एरियाज दे अलाउ प्रोटोप्लाज्मिक कनेक्शन बिटवीन टू एडजेसेंट सेल्स, राइट. सो दिस इज अबाउट द स्ट्रक्चर ऑफ योर यू नो सेल वॉल. आई हैव टोल्ड यू प्राइमरी सेकेंडरी मिडिल लैमेला प्राइमरी सेकेंडरी. इन सम केसेस मैं आपको बताना चाह रही थी, इन सम रेयर केसेस देयर कैन बी अ टर्शियरी वॉल, वो बाद में बताएंगे. दिस इज जस्ट अनदर डायग्राम. दिस इज शोइंग दिस इज द मिडिल लैमेला, दिस इज द प्राइमरी वॉल, दिस इज द सेकेंडरी वॉल. सेकेंडरी वॉल इज सो थिकंड एंड दिस इज द बीच का पार्ट ऑफ द सेल, ऑल्सो कॉल्ड एज ह्यूमन, विच इज एक्चुअली फिट अप विद साइटोप्लाज्म. तो दिस इज जस्ट अनदर डायग्राम एंड दोज अनथिकंड एरियाज फॉर्मिंग पिट पेयर्स. इन सम केसेस, राइट, there may be an extra layer called as tertiary layer. Tertiary यहाँ दिया नहीं तो मैं यहाँ बना दूँ, फिर यहाँ functions है. थोड़ा सा मेरा PowerPoint गड़बड़ हो गया, you cannot overlap कर गया, पर मैं बताती जा रही हूँ. Now see, this is my primary layer. Now this is my you know secondary layer. Now secondary is quite thickened, I told you. ठीक है, in some cases to give extra rigidity to the plant, another layer called as tertiary layer may be present. This is found rare. जैसे किसमें, लाइक जाइलम, क्योंकि जाइलम में क्या है, पानी ऊपर जाना है. ठीक, जाइलम आपको एक पाइप है, आपको पता है, जिससे वाटर हैज टू मूव लॉन्ग डिस्टेंसेस. लॉन्ग डिस्टेंस मींस आई मे हैव अ प्लांट विच इज 100 मीटर लॉन्ग. अगर मेरा कोई प्लांट 100 मीटर लॉन्ग है और उसमें अगर पानी जाइलम से जा रहा है तो ऑब्वियसली पाइप में बहुत प्रेशर होगा ना. जितना लंबा पाइप को जाना होगा, पानी को उतने प्रेशर से जाना होगा ना ऊपर पहुंचने के लिए. तो अगर प्रेशर से जाएगा तो सेल वॉल फट नहीं जाए,
राइट उसके लिए इन सम सेल्स लाइक जाइलम एक्सेट्रा अनदर लेयर इज प्रेजेंट बिलो द सेकेंडरी दिस इज कॉल्ड एज टर्शियरी सेल वॉल एंड टर्शियरी सेल वॉल इज मेड अप ऑफ यस सेलुलोज इट इज मेड अप ऑफ हेमी सेलुलोज इट इज मेड अप ऑफ यू नो पेक्टीन बट इट इज मेनली मेड अप ऑफ लिग्निन इसमें सबसे ज्यादा लिग्निन होता है क्योंकि लिग्निन इज वेरी थिक इट इज वेरी थिक यू नो इन नेचर सो इसकी वजह से क्या होता है दिस विल बी योर टर्शियरी वॉल दिस इज माई टर्शियरी वॉल ठीक जब अगर टर्शियरी वॉल बना दिया द ल्यूमन इज ऑलमोस्ट स्मॉल और एब्सेंट अगर तीन तीन दीवार बना दिया तो वो छोटा हो जाता है बट दिस इज फाउंड इन रेयर केसेस लाइक जाइलम जैसा मैंने बोला क्योंकि जाइलम हैज टू पुश वाटर टू लॉन्ग डिस्टेंसेस तो पाइप का अगर दीवार मोटा नहीं होगा तो पानी के प्रेशर से फट सकता है तो वेरी रेयर केसेस में देयर मे बी वन मोर नाउ लेट अस लुक व्हाट इज द जनरल फंक्शन ऑफ सेल वॉल ऑफ कोर्स वन ऑफ द सेल इज टू प्रोवाइड प्रोटेक्शन यू कैन सी दिस दिस सेल वॉल विल गिव इट प्रोटेक्शन टू द सेल सेकेंड to give from the mechanical damage sorry first is to provide shape ye fir mera point thoda chuk gaya it provides shape see the cell is given a shape second it gives protection isko protect karta outermost layer hai to shape dega protection dega third it helps in cell to cell interaction dekhiye ek cell dusre cell ke sath interact karta hai आपस में है ना विद द हेल्प ऑफ द सेल वॉल दिस सेल वॉल इट हेल्प्स टू प्रोवाइड एन इंटरेक्शन यू कैन सी वन सेल इज रिकॉग्नाइजिंग अनदर सेल विद द हेल्प ऑफ द सेल वॉल ठीक इसके अलावा द सेल वॉल का हाँ तो फर्स्ट आई टोल्ड यू इट प्रोवाइड्स शेप सेकेंड इट प्रोटेक्ट्स फ्रॉम दिस डैमेज थर्ड इट गिव्स सेल टू सेल इंटरेक्शन एंड फोर्थ इट ऑल्सो हेल्प्स इन प्रोवाइडिंग कम्युनिकेशन बिटवीन एडजेसेंट सेल्स It also helps in providing communication between adjacent cells. So these are the major functions of the cell wall. So with that, cell wall complete ho gaya. Jaisa ki maine aapko bola tha, I am going to teach you two more organelles today. That is plasma membrane and the cytoplasm. Now cytoplasm is not an organelle; it is a matrix. But kyunki video bahut lamba ho jayega, so the remaining part of the lecture you will see in the part two. Of today's lecture, where I'll be completing the plasma membrane and the cytoplasm. Right? So let's meet in our part two of this lecture.